तो चलिए आज बनाते हैं व्रत में खाए जाने वाली एकदम सोर्स ऑफ साबूदाने की रोटी। तो करना कुछ नहीं है, एक बर्तन में 3 से 4 घंटे तक भीगे रहने वाला साबूदाना चाहिए। फिर उसी में आलू, थोड़ी सी हरी मिर्च, हरा धनिया, काली मिर्च और सेंधा नमक डाल करके इन सबको कर लिया था अच्छे से मिक्स। और इसका एक सॉफ्ट सा डो लगा करके हमें कर लेना है तैयार। और इसको नॉर्मल हाथों से नहीं बेला जा सकता, तो बटर पेपर पे थोड़ा सा घी लगाया, हाथ की हेल्प से इसको प्रेस करते हुए थोड़ा सा बेलना था और इसको बड़ा करना था। फिर इसको तवे पे डाल करके मैंने पकाया और पहली 1-2 रोटी तो मुझसे बिल्कुल भी सही नहीं बनी, ये बीच में टूटे जा रही थी, पर इसके बाद वाली लगभग सारी सही बन रही थी। तो हमारी एकदम गर्मा गर्म साबूदाने की रोटी बनकर है तैयार। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट शॉट में। वीडियो अच्छे लगे तो